अल्लाह के खास करम की वजह से हम अपने फैक्ट्री स्टोर इंस्पायर होम स्टोर रावलपिंडी में अपने कस्टमर से 1 रुपया भी मुनाफा नहीं ले रहे और ये सिलसिला इंशाअल्लाह चांद रात तक जारी रहेगा। इस सेल का मकसद रमजान में महंगाई वाली सोच को खत्म करना भी था। इस वक्त आप तमाम ब्रांड्स के फ्रिज, वॉशिंग मशीन, रूम कूलर, एसी, माइक्रोवेव ओवन जो भी आपकी जरूरत है ले जाएं। हम आपसे मुनाफा नहीं लेंगे। ऑर्डर के लिए नंबर मिलाएं 033677777823 या विजिट करें इंस्पायर होम स्टोर नियर बिलाल हॉस्पिटल, सादकाबाद, रावलपिंडी।